देख सकते हैं आप लोग, नया वॉशिंग मशीन है, वर्लपूल का है और ये टॉप लोड है आप लोग, फुली ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन है। और ये हम लोग फ्लिपकार्ट से लिए हैं, एक्सचेंज कराए हैं। एक्सचेंज वैल्यू हम लोग का 700 रुपये मिला है। तो इस पूरे वॉशिंग मशीन को हम लोगों ने दिवाली के टाइम पर लिया है और सिर्फ ये हम लोगों को पड़ा है गाइस 11,000 का। आप लोग का क्या कहना है इस वॉशिंग मशीन के ऊपर कमेंट में ज़रूर बताएं। और क्या इतने प्राइस में इतना सही वॉशिंग मशीन 6 लीटर का जो है हम लोग को मिलना है ठीक लग रहा है कि नहीं, आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइए।